एक आखिरी मौका, हार्दिक पांड्या, लॉन्ग ऑफ, लॉन्ग ऑफ, लॉन्ग ऑफ, सूर्य कुमार यादव, सूर्य कुमार यादव ने पकड़ा अपने करियर का सबसे इंपॉर्टेंट कैच। हवा में खेला गया शॉट, एक और गगनचुंबी, पूरी 6 की मंजूरी। उड़ रही है गेंद, मच रहा है हल्ला, गरज रहा है फकर जमान का बल्ला। मिल गया सिंगल और ये 4 रन भी मिलेंगे। टूटा है गाबा का घमंड, जीत गई है मुकाबला भारत और 2-1 से श्रृंखला भी जीत ली है।